हमारी मज़ेदार कीमा बिरयानी बिल्कुल तैयार है। मैंने पका हुआ कीमा लिया था एज आई मेंशन बिफोर कि मेरे पास कीमा ऑलरेडी गला हुआ पड़ा था, इसलिए वो मैंने यूज़ किया। आप कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, प्रोसीजर चेंज नहीं होगा। दिस इज़ अ वेरी इजी बिरयानी और बहुत मज़ेदार बनती है। आप लोग ज़रूर ट्राई करें, जो बताइएगा कि आपकी बिरयानी कैसी बनी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ डू गिव मी अ थम्स अप, प्लीज़ डू कमेंट बिलो, शेयर माई वीडियो एंड प्लीज़ टू सब्सक्राइब टू माई चैनल, क्योंकि सब्सक्राइब करने से मुझे बहुत हेल्प मिलती है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस, बाय बाय।